हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। आज है 28 मई और इस राइड का डे 7। कल हमें यहाँ बद्रीनाथ पहुँचते हुए रात को 8:30 बज गए थे। बद्रीनाथ केदारनाथ ऐसी जगह पर होटल ऑनलाइन बुकिंग नहीं करा सकते, यहाँ आकर हाथों हाथ देखना पड़ता है क्योंकि नेट चलता नहीं। नेट तो दूर, नेटवर्क भी नहीं आता मोबाइल का। मंदिर हम सुबह जल्दी 5 बजे जाकर आ गए क्योंकि हमें पता है यहाँ पर भीड़ रहती है, पर उस टाइम धूप नहीं थी इसलिए कैमरे में सही से फोटो नहीं आ रहे थे, वीडियो नहीं आ रही थी, इसलिए मैं अब दोबारा जा रहा हूँ, आपको दिखाता हूँ मंदिर कैसा है। वहाँ पर अब तो बहुत ज़्यादा भीड़ हो गई है। ये यहाँ का पुलिस स्टेशन है। सामने वो मंदिर है, ये यहाँ पर देखें आप, भीड़ दिख रही होगी। ये अलकनंदा रिवर और मंदिर के एकदम पास में ही है और यहाँ पर एक तप्त कुंड भी है नहाने के लिए, गर्म पानी। और लाइन अभी बहुत लंबी है, 1-1.5 किलोमीटर लंबी लाइन है। लोग लाइन के लिए लड़ रहे थे, मैंने आपको वीडियो में दिखाया है। कल रात को जब हम यहाँ बद्रीनाथ पहुँचे तो बाइक में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही थी, उसकी रेस बिल्कुल नहीं लग रही है। तो अभी होटल के आगे खड़ी है, यहाँ पर किसी मैकेनिक को दिखाना पड़ेगा। 1-2 मैकेनिक ही है, यदि सही होती है तो ठीक है, नहीं तो हमें उसको गाड़ी में डालकर नीचे ले जाना पड़ेगा। बद्रीनाथ से नियरेस्ट KTM का शोरूम देहरादून में है, जो यहाँ से 340 किलोमीटर दूर है। बद्रीनाथ टेम्पल भी 6 महीने बंद रहता है। दीपावली से अक्षय तृतीया तक जब तेज ठंड होती है तो यहाँ से लोग इनकी मूर्ति नीचे जोशीमठ ले जाते हैं। और ये रिवर के राइट साइड में यहाँ पर मंदिर है। बाइक हम मैकेनिक के पास ले आए हैं और इसकी कोई वायर टूटी हुई है, वो रिपेयर कर रहे हैं। हेडलाइट इन्होंने खोल दी है। पूरे बद्रीनाथ में बाइक का सेंसर का काम ये एक ही मैकेनिक है जो करते हैं। बाइक हमारी रिपेयर हो गई है और अब हम माणा की तरफ जा रहे हैं। माणा बद्रीनाथ से 2-3 किलोमीटर दूर है और ये लास्ट इंडियन विलेज है। माणा विलेज से 50-60 किलोमीटर दूर ही माणा पास है, जो कि इंडिया और चाइना के बॉर्डर पर है।
देख लिया है, बद्रीनाथ में टेंपल हमने देख लिया। अब हम यहाँ से निकल रहे हैं और डायरेक्ट बीकानेर की तरफ जाएंगे। बीकानेर यहाँ से 1000 किलोमीटर है। आज हमें ऋषिकेश तक जाना था पर बाइक अभी रिपेयर हुई है और 4 बज गए निकलते हुए, तो आज हम 100-150 किलोमीटर ही जा पाएंगे, इसके आगे नहीं जा पाएंगे। रास्ते में यहाँ बारिश भी हो रही है थोड़ी थोड़ी, रास्ता पूरा गीला है। चमोली गोपेश्वर हम पहुंच चुके हैं। हमें श्रीनगर तक जाना था पर गाड़ी में अब पेट्रोल नहीं है और यहाँ पर पेट्रोल पंप 8 बजे बंद हो जाते हैं, जबकि राजस्थान में तो 8 बजे ठेके बंद होते हैं। पेट्रोल पंप पूरी रात खुले रहते हैं। अब हमें कल तक का वेट करना पड़ेगा और सुबह ही पेट्रोल भरवा कर आगे जाना पड़ेगा। यहाँ पर जंगल में लोगों ने आग लगा रखी है।